लड़का जो अपनी वाइफ के साथ करने जा रहा है ना, जिसे देख के आपके भी होश उड़ जाएंगे। दोस्तों सबसे पहले ये एक चॉकलेट ले लेता है, उसके ऊपर ब्लू कलर की क्रीम अच्छे से लगा देता है और उसको 1 घंटे के लिए फ्रीजर में फ्रीज होने के लिए रख देता है। चॉकलेट जैसे ही ठंडा हो जाता है उसको फ्रिज से निकाल लेता है और वो सीधा किचन में चला जाता है, जहाँ पे उसकी वाइफ बर्तन धो रही होती है। जैसे उसकी वाइफ बर्तन रखने जाती है, तभी वहाँ पे बर्तन धोने वाले स्पॉन्ज की जगह वो लड़का उस चॉकलेट को रख देता है। दोस्तों आगे क्या हुआ वो जानने से पहले अगर आप चॉकलेट खाना पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर दो, और अगर आप केक खाना पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों जैसे ही वो लड़की वापस बर्तन लेने आती है, तभी वो लड़का वो चॉकलेट को उठा के खा लेता है। दोस्तों लड़की का रिएक्शन तो आप लोग देख ही सकते हो।